चलिए देखते हैं सपाटू रामन और उल्लास कामाटे के बीच में खाने का कंपटीशन में कौन जीतते हैं। सुना है सपाटू रामन एक बार में नाश्ते में चिकन के साथ 40 पराठे खा लेते हैं। ठीक उसी तरह उल्लास कामाटे डिनर में 10 किलो वजन का मटन का मांस एक बार में खा लेते हैं। और भी सुना है कि उन्होंने 6 किलो चिकन लेग पीस खा के रिकॉर्ड तोड़ लिया है।